यार मन जितना बारिश होता है उतना पानी भी ज़्यादा आता है। वाह भाई, ये तो बहुत बड़ी डिस्कवरी है। इसका मतलब तुम तो साइंटिस्ट बनने वाले हो। अरे बिल्कुल, मैं तो बचपन से ही साइंस में बहुत स्ट्रॉन्ग था। देखो अभी बारिश हो रही है, पानी गिर रहा है, सब प्रूव हो जाएगा। बस भाई, तुम्हारी साइंस की लेक्चर सुनने के लिए मुझे छाता भी चाहिए होगा। भाइयों, छाता छोड़ो, चाय पकड़ो, साइंस तो रोज बारिश में ही समझ आती है।